सुनो, आपको हमारी वो फर्स्ट मैरिज एनिवर्सरी याद है? अरे मैं वो कैसे भूल सकता हूँ। पूजा कितनी प्यारी लग रही थी। अरे हाँ, जो उसने ब्लैक कलर की ड्रेस पहनी थी, शी वाज लुकिंग ऑसम। और जया भी। जया के तो गोल्डन बाल, शी वाज लुकिंग सो प्रीटी, उसको पूरा सूट कर रहे थे। और वो तुम्हारी फ्रेंड शालिनी, ओह माय गॉड, उसका जो व्हाइट गाउन है, इट वाज सो मेस्मराइजिंग। और मैंने क्या पहना था? तुमने वो क्या पहना था? तुमने वो तुमने क्या तुमने वो शर्म से है लब सिले हुए।